कहा जाता है कि एक प्लेन के इंजन से निकलने वाली हवा इतनी तेज होती है कि वो किसी भी चीज को उड़ा सकती है। इसे आजमाने के लिए एक बोइंग 740 जहाज के इंजन के सामने एक गाड़ी, बस और एक छोटा प्लेन रखा गया। सबसे पहले गाड़ी को जहाज से 100 फीट दूर रखा गया और एक ट्रक से जोड़ा गया। जैसे ही जहाज का इंजन जोरदार आवाज के साथ चालू हुआ, गाड़ी को धीरे धीरे खींचा गया। वो गाड़ी हवा में उड़ती हुई इधर उधर लुढ़कने लगी जैसे कोई कागज का टुकड़ा हो। फिर जब इसी टेस्ट को एक बस पर किया गया तो नजारा भयानक था। बस कुछ ही सेकंड में हवा में उड़कर बिखर गई जैसे उसके टुकड़े कहीं खो गए हों। आखिर में जब एक छोटे प्लेन पर इसका टेस्ट किया गया तो नतीजा और भी भयानक रहा। पूरा प्लेन हवा में उड़ता हुआ पलट गया। उसके मलबे को देखने के लिए कोई भी तैयार नहीं था। अब इन